आजकल मौसम बदलते ही खांसी, गले में खराश या एलर्जी वाले कफ एक कॉमन प्रॉब्लम बन गई है और हम अक्सर दवाइयों के चक्कर में पड़ जाते हैं, जिनसे फायदों के साथ साथ कुछ साइड इफेक्ट भी देखने को मिलते हैं। इसी प्रॉब्लम को देखते हुए नीट फीड आपके लिए लेकर आया है हर्बल कफ सिरप, जो पूरी तरह हर्बल और आयुर्वेदिक है, यानी फुल्ली सेफ एंड नेचुरल। इसकी खासियत की बात करें तो इसमें शामिल है मुलेठी, तुलसी, बसाका, कंडकारी, कांकड़सिंगी, सोंठ, काली मिर्च, पीपली, खुरासानी अजवाइन और शहद। ये सभी जड़ी बूटियां सदियों से आयुर्वेद में खांसी और गले की समस्याओं के लिए इस्तेमाल होती आ रही हैं। नीट फीड हर्बल कफ सिरप नई व पुरानी से पुरानी खांसी, निमोनिया व बुखार सभी समस्याओं के लिए एक रामबाण उपाय है। साथ ही साथ ये गले में होने वाली जलन को शांत करता है, गले की खराशों से तुरंत आराम पहुंचाता है और इम्यून सिस्टम को भी मजबूत बनाता है। इसका टेस्ट भी शानदार है क्योंकि इसमें है शहद और तुलसी का फ्लेवर, यानी इस कफ सिरप को बच्चों को भी आसानी से दिया जा सकता है। इस हर्बल कफ सिरप का 2 से 3 टीस्पून सेवन दिन में 2 से 3 बार करना है। आप बच्चों को आधे से 1 चम्मच सेवन दिन में 2 से 3 बार करा सकते हैं। नीट फीड हर्बल कफ सिरप बनाने में उन औषधियों का यूज किया गया है जिनका प्रयोग सदियों से खांसी के उपचार में किया जाता आ रहा है। सबसे अच्छी बात, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बच्चों और बड़ों दोनों के लिए बिल्कुल सुरक्षित है। अगर आप भी बार बार होने वाली खांसी से परेशान हैं और कोई नेचुरल सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं, तो नीट फीड हर्बल कफ सिरप एक बार जरूर ट्राई करें।